Hello friends, my HK is starting. देखिए मैं आटा आटा सानने गूँथने के लिए बैठी हुई हूँ और तभी मुझे हिचकी आ गई। फटाफट से मोबाइल ऑन करके आप सभी लोगों को दिखा रही हूँ। मुझे नहीं पता कितने देर तक रहेगी हिचकी, लेकिन जितनी ही देर तक रहे। जब से मोनेटाइज हुआ है चैनल, हिचकी पे व्यूज़ नहीं जा रहे हैं मेरे, जैसे पहले जाते थे वैसे अब नहीं जा रहे हैं। तो देखिए इस वाले हिचकी का कैसा व्यूज़ जाता है। देखें, छोटू हाथ हटा ले। पेट में दर्द होने लगा। वैसे भी मुझे एसिडिटी से पेट में दर्द दो दिन से हो ही रहा था, अभी हिचकी से भी और बढ़ गया। हाथ में पकड़ी हूँ इसलिए मोबाइल तो हिलेगा ही। स्टैंड नहीं है क्योंकि मैं नीचे फर्श पे बैठी हूँ। मेरा हाथ दर्द कर रहा है। जीव लड़का है। तो मत कर ऐसे। क्या बैग चलता नहीं, जरूरत है उसमें, बैटरी नहीं है। चल रखो, जा। अरे उसको मैट से ऐसे कर दो, पंखा चला दो। उसी से पोछना, सूखा है कपड़ा। अच्छा है, खुद से करता है, खुद से पोछता है।
छोटू, ए छोटू, छोटू, रुक। अभी कैसे सो गई? अभी तो टाइम नहीं हुआ, अभी 7:30 बज रहा है। लगता है कोई मुझे याद कर रहा है, इसलिए जोर जोर से हिचकी आ रही है। जम जम, कोई सा भी अच्छा वाला हो, कोई सा भी जीके वगैरह बुक लेके बैठो। अभी नहीं, 7:30 बज रहा है, 9 बजे तक पढ़ो। जब बुक आएगा तब देखा जाएगा। नहीं, उतना हम नहीं दे सकते। अगर तुम वहाँ जाके फिर आ जाती तो हम थोड़ा सोचते, लेकिन तुम भी वहीं पे नीचे में खेल ही रही थी, आई नहीं। हमको पता है ऊपर नहीं है, लेकिन फिर भी ऊपर कितना पहले आई थी? आधा घंटा पहले, ज़्यादा तो नहीं, आधा घंटा भी नहीं पहले। अब इस टाइम में जाएगी नीचे खेलने के लिए? क्या ये वाला बात कर रही है? क्योंकि वो अभी शादी, तो उससे क्या तुमको दोस्ती है बाबू? काम कर लिया? तो दीदी को बोलो ना, तुमको भी साइकिल सिखा देंगे। इसको भी साइकिल सिखा देती तो ये भी थोड़ा सा चलाती। ऐसे साफ किया, साफ किया, देखो अच्छे से साफ हुआ। चलाना नहीं चाहिए। साफ कर दिया? हाँ। ठीक है, सुखा दो पंखा से। पंखा भी चला दे सकते। हे वो झूठा वाला कपड़ा है, उसको ऊपर पर टांग देना और उसका हाथ धुला देना। बोरो नहीं लगा उस पे, फिर भी थोड़ा सा ड्राई है ना। हो गया साफ? हाँ। पूरा हाथ धोया? हाँ। कहाँ धोया? हाथ धो लो, हाथ धो लो। मेरा उल्लू मुल्लू बुआ है, उल्लू मुल्लू। हाँ, पर नीचे पानी नहीं गिराना वापस से, वरना वापस से पोछा मारना पड़ेगा। बाबा रे। श्रेयस ने आज कमेंट किया था कि जो भाभी जी आज आपको हिचकी नहीं आई और आज आ गई मुझे हिचकी। वाह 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 श्रेयस वाह। गमछा को ढूंढो, गमछा कहाँ है? गमछा ढूंढो। उसके हाथ धो, अच्छा हाथ धो, जल्दी दो, जल्दी दो। 3, 2, 1, गो। बस बस शांत। देखो सूख गया तो पंखा बंद कर दो बा। हटा। अच्छा रुको रुको।
ओफ मत हल्ला करो। उससे करके भाग करती है। कपड़ा पहना दे रहे हैं कि भिजा दे के देखा दी मेरी बच्चा के केना होगा कुछ तो साफ भी किया, थोड़ा घर साफ किया कुछ। हाँ खुश फ्रिज भी साफ, और आपको पता है फ्रिज भी साफ किया है। छी वही छोटा वाला कपास है। हट। पूरा सूख गया, वाओ। दादी फेंक दी पानी। हाँ ये रख। कैंची नहीं, कैंची से लिखेंगे तो पेंसिल ला। कैंची उठा के। हाँ ब्लैक वाला ब्रेसलेट ठीक है। ये बनाया था। और आपकी स्टोरी की फोन करी और बोली कि मैं ब्लैक वाला एक होता ब्लैक ब्लैक भी कलर खत्म हो गया, दूसरा ब्लैक बना सकती हूँ। ब्लैक में दूसरा मोती दे दो। इतना नहीं होगा, छोटा वीडियो हो जाएगा। कोई बहुत देर से मुझे याद कर रहा है। कौन याद कर रहे हैं? फूलों कलियों की बहारें चमचम, ये हवा की बहारें, इनको हम लेके चले हैं अपने संग अपनी नगरी। आज गला आ रहा है कि नहीं? मेरा पेंसिल बॉक्स स्टार्ट। अरे तू तो कुछ बना। क्या हो गया? यहाँ नहीं है, देखो कहीं नहीं है यहाँ। थोड़ा मन को खुश रख पहले। एनी टाइम मन को दुखी रखी रहती है। अब ये बड़ा वाला ही मिलता है, छोटा वाला नहीं मिलता। हाँ मैंने ले ली, मैं ये ले ली। नहीं दूसरी इसकी करने के बाद एक पे वैरायटी
आज का वीडियो जैसा लग रहा है बहुत ज़्यादा ही बड़ा हो रहा है। हिचकी रुक ही नहीं रही है मेरी। ए गिर जाएगा पीछे पीछे गिर जाएगा बाबू। ओ कुंकेश्वरी हो गया, आटा सन आ गया। जाओ ना बात जामो उकन थोड़ा इसको। क्या हो गया? कुछ टाइम नहीं करते बेटा। अरे ऐसे क्यों बोल रही है? अरे यार हिचकी बंद हो जा रहे हैं। मत जाओ। हाँ, जाएंगे तो फेंक दिया सारा पानी, तो फिर क्या? तो कौन सा उससे नहाना है तुमको? क्या? कौन सा उससे नहाना है? कभी कभी तो नहाने में भी डर लगता है। उसको तो नहीं करके बैठा है ना, इतना बबल। देखो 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 पूरा पानी फेंक देगा। उसको बोलो ना कॉकरोच है, निकल जाएगा बाहर। लाइट बंद कर दो। नहीं ऐसे नहीं, आराम से वो दौड़ेगा तो गिरेगा। पैर पोंछ के। मैंने कुछ कैसे पैर पोंछता था? देखो देखो इसको पहनाओ कुछ, पूरा ऊपर से नीचे तक। नहीं, मेरे को रोक नहीं थे, खुद आएगा। लग रहा है मेरा हिचकी चला गया है। तो चलिए वीडियो आपके लिए बना दिया मैंने, 20 मिनट का वीडियो बन गया है। तो पूरा आप ज़रूर देखिएगा वीडियो को, और हाँ अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब जरूर करिएगा। थैंक यू सो मच, बाय बाय। नेक्स्ट मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बाय बाय। मेरा हाथ आटा लगा हुआ है।